भाई तू बाहर तो आ, सिर्फ टीका लगाएंगे। हाँ मुझे पता है सालों, रंग से मुझे नहला दोगे तुम लोग। नहीं नहीं यार, सिर्फ टीका लगाएंगे, पक्का ना? हाँ चल ठीक है, मैं आता हूँ। भाई सिर्फ टीका लगाना। बुरा न मानो, होली है। तो हेलो गाइस, आज हम वार्तालाप करेंगे होली की। होली जो कि रंगों का त्योहार है। अमीर लोगों के लिए होगा होली सिर्फ रंगों का त्योहार, लेकिन गरीब ना, ये सारे रंगों को छोड़ के बाकी सारी चीजों से होली खेलते हैं। किसी को उठा के नाले में फेंक दिया, बुरा न मानो, होली है। किसी के मुंह पे काला तेल लगा दिया, बुरा न मानो, होली है। और किसी के ऊपर गोबर लगा दिया। बुरा न मानो, होली है। होली भाई सिर्फ अमीरों के लिए बनी है। ये साले गरीबों को ना होली खेलने ही नहीं आती। ये साले नाली के पानी से होली खेलते हैं, उसके अंदर गोबर मिला देंगे, कीचड़ मिला देंगे, काला तेल मिला देंगे, हारपिक मिला देंगे, पक्का रंग मिला देंगे, फिर उसके मिश्रण को बिना बताए तुम्हारे मुंह पे लगा देंगे। फिर साला होली के 3 दिन बाद भी ना बंदा अपना मुंह खींचता रहता है रंग उतारने के लिए। तुम चाहे अपनी का जोर लगा लो, लेकिन ये रंग नहीं उतरने वाला। बंदा रंग उतारने के लिए अपना मुंह खींचता रहता है, खींचता रहता है, खींचता रहता है, इतना खींचता है, इतना खींचता है कि खींचने के लिए कुछ बचता ही नहीं। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार। और त्योहार का दिन है और मिडिल क्लास घरों में नहीं, गरीबों के घरों में क्लेश ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता। बात तो सही है। मैं अपने पापा से होली पे रंग लाने के लिए पैसे मांगता तो पापा बोलते कोई जरूरत नहीं है होली खेलने की, कल तेरा एग्जाम है ना, चुपचाप पढ़ाई कर। हर बात में चुपचाप ये करो, चुपचाप वो करो, चुपचाप चुपचाप चुपचाप। इनके लिए तुम सारे काम चुपचाप ही करो। अगर तुम्हें गाना गाना है ना तो उसमें भी ये बोलेंगे चुपचाप गाना गाओ। अरे जुबान है मेरे मुंह में, बोल सकता हूँ मैं। मियां खलीफा नहीं हूँ कि मुंह में केला डाला है बोला नहीं जाएगा मुझसे। और फिर ये इंडियन डैड्स देंगे अपना ज्ञान। अरे हमारे जमाने में हम बिना रंगों के होली खेलते थे। माना तुम गरीब हो, तुम्हारे पास पैसे नहीं है, लेकिन अपने बच्चे को झूठा ज्ञान तो मत दो। शर्म करो, भगवान से डरो। मैंने ना बहुत गरीबी में होली खेली है। 2 से ज्यादा रंग मेरे पास होते ही नहीं थे। मैं मोहल्ले के सारे बच्चों से थोड़ा रंग थोड़ा रंग थोड़ा रंग थोड़ा रंग ले लेता और उन सारे रंगों को एक सड़ी सी पुड़िया में डाल लेता। फिर उन सारे रंगों के मिश्रण से एक नया ही रंग बन जाता। ये क्या बना दिया तुमने? बैगन। मैं होली पे लोगों से रंग लगवा लेता था, लेकिन खुद किसी को रंग नहीं लगाता था, क्योंकि मुझे डर होता था कि अगर मैंने किसी को रंग लगाया तो मेरा रंग खत्म हो जाएगा और फिर मेरे पास होली खेलने के लिए रंग बचेगा ही नहीं। हम लोगों ने गरीबी देखी है। मैंने अपने पापा से लाल रंग लेने के लिए पैसे मांगे तो वो घर पे ही 2 ईंटों को घिसने लगे। बेटा ले जा लाल रंग। ईंटों के चूने से होली खेली है मैंने। हम लोगों ने गरीबी देखी है। मैंने अपने पापा से 100 रुपए मांगा कि मुझे पिचकारी लानी है, तो उन्होंने मुझे ये पिचकारी दे दी। अरे इससे अच्छा तो मैं अपनी ही पिचकारी से होली खेल लेता। तू समझा? जब मैं ये कुप्पी लेके होली खेलने गया ना तो मेरे दोस्त मुझ पे हंसने लगे। उन्होंने मुझे इतना जलील किया, इतना जलील किया, इतना मजाक उड़ाया मेरा। जितना मजाक हम पाकिस्तानी खिलाड़ियों की इंग्लिश का उड़ाते हैं उससे ज्यादा मजाक उड़ाया उन्होंने मेरा। डेफिनेटली देखिए जी वर्ल्ड क्लास। अब ऐसी बात नहीं है कि मेरे दोस्त कुछ ज्यादा ही अमीर हैं, मतलब मुझसे थोड़े कम गरीब हैं वो। मतलब उनके पास एक असली पिचकारी होती थी और 3-4 तरह के रंग होते थे उनके पास। सबसे गरीब मैं था ना, मेरे पास रंग होता था। जब मैं पापा से पिचकारी मांगता तो मुझे वो बोतल में छेद करके दे देते कि लो खेलो इससे। नहीं, ये लोग गरीबों का मजाक उड़ा रहे हैं। मैंने गुब्बारों के लिए पैसे मांगे तो पापा ने मुझे ये पॉलीथीन के लिफाफे में पानी भर के दे दिया। अब बात आती है होली पे कपड़े पहनने की। अब मेरे पास सारे पुराने कपड़े ही थे। मैं जब होली खेलने जाता मेरी मम्मी तब भी मुझे बोल देती बेटा पुराने कपड़े पहन के चला जा। पुराने कपड़े तो ये ऐसे बोलेंगे जैसे बर्बेरी की शर्ट, टॉमी की जीन्स दिलाई हो अपने बच्चे को। साला पुराने कपड़ों के ऊपर और पुराने कपड़े, साथ में एक लोटा भी दे दो, भीख मांग लाऊंगा मैं। पैसा ही पैसा हो गया। मुझे अब भी याद है मेरी मम्मी होली पे मुझे एक सड़ी से बनियान पहना देती और पापा का एक सड़ा हुआ कच्छा, जिस कच्छे के पीछे इतना बड़ा छेद होता था कि उसमें से मेरा छेद भी दिख रहा होता था। कुछ समझे दया? और आगे इतना बड़ा छेद होता था कि जिसमें से मेरी पिचकारी और गुब्बारे दिखते थे। ये गरीब की माँ। गली के सारे बच्चे मेरा मजाक फिर से उड़ाते। फिर मैं अपने आप को दिलासा देने के लिए उन्हें बोलता कि भाई होली है इसलिए पुराने कपड़े पहने हैं मैंने। अच्छा। फिर जब वो मेरे ऊपर थोड़ा और हंसते तब मुझे पता चलता कि मम्मी ने मुझे बनियान की जगह पोंचा पहना दिया है। ये लोग गरीबों का मजाक उड़ा रहे हैं। और लोग पता नहीं कैसे बोल लेते हैं कि हमने कभी सफेद कपड़े पहन के होली नहीं खेली। साला इधर हमने कभी शादी ब्याह पे सफेद नहीं पहना। और होली में कुछ अंकल होते हैं ना, दारू पी के आ जाएंगे तुम्हारे घर, बेटा तुम्हारी मम्मी कहाँ है, रंग लगाना है। अरे भाभी जो बुरा ना मानो होली है। हमारे घर में आने वाला वो शराबी मेरे पापा ही होते थे। अपने ही घर में अपने ही बेटे से दारू पी के पूछ रहे हैं बेटा तुम्हारी मम्मी कहाँ है। फिर अपनी ही पत्नी को दूसरे की पत्नी समझ के रंग लगाते, भाभी जो बुरा ना मानो होली है। अरे कहना क्या चाहते हो? दारू पीने वाले तो फिर भी ठीक है, लेकिन ये भांग पीने वाले ना दिमाग का भांग झोपड़ा कर देते हैं। मेरी तरफ से आपको दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। जैसे कि आपको पता ही होगा, आजादी के इस अवसर पर हमें इस रक्षाबंधन का त्योहार अच्छे से खुशी से मनाना चाहिए और घरों। तो चलो यार, अब ये होली भी होली, अब इस वीडियो को खत्म करते हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना और सब्सक्राइब कर देना। बाय।